اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، پروگرام کرنے واش میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما. آج بھی جرم کی بہت سی کہانی اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں. جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر تھپڑوں کی کہانی ہے. کس نے کس کو تھپڑ مارا، کس نے درخواست دی، کہاں مقدمہ درج ہوا اور کیا حکومتی اراکین یا وزراء کو یہ کھلی چھٹی ہے کہ جہاں چاہیں جس کو چاہیں ان کے اوپر ہاتھ اٹھا لیں اور پھر بات کریں گے ہم اس اعتزاز کی، وہ اعتزاز جس نے اپنی جوانی کے اندر اپنی جان دی اور سینکڑوں بچوں کی جان کو بچا لیا. آج 5 سال گزر چکے ہیں اس واقعے کو، پھر ڈکیتیوں کی بات کریں گے. لاہور کے اندر یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ڈکیتوں کا راج ہے، اور پھر اس معصوم بچے کی بھی بات کریں گے جس کی آنکھوں کے اندر ایلفی ڈال دی گئی، اور گڈ ٹرانسپورٹس کی بھی بات کریں گے. کراچی کے اندر گڈس ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ہڑتال کر دی گئی ہے. آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا. حسنات بخاری ہمارے ساتھ پروگرام کے اندر شامل ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے. آغاز کریں گے اس نوجوان اعتزاز سے جس نے آج سے 5 سال قبل اپنی جان دے کر اپنے ساتھیوں کی جان بچا لی. سینکڑوں کی تعداد کے اندر بچے تھے، دہشت گرد اسکول کے اندر داخل ہونا چاہتے تھے، لیکن اعتزاز نے ان دہشت گردوں کو روک کر اپنی جان کی بازی ہاری، لیکن پاکستان کو ایک عظیم مملکت ثابت کر دیا. ہمارے ساتھ نواب شیر موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ ان کے گھر والوں کا اس حوالے سے اب کیا کہنا ہے اور کیا حکومتی سطح پر اعتزاز کی کاوشوں کو سراہا گیا یا نہیں گیا. جی نواب شیر. جی بالکل، آج اعتزاز حسین شہید کی چھٹی برسی جو ہے وہ منائی جا رہی ہے. اس سلسلے میں انگو کے علاقے میں جس اسکول میں اس نے جام شہادت نوش کیا وہاں پر تقریب کا بھی انعقاد کیا گیا تھا، جس میں طلبہ و طالبات سمیت اساتذہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور ان کو خراج عقیدت بھی پیش کیے. اعتزاز حسین جو تھا وہ 6 جنوری 2014 کو وہ اس وقت شہید ہوا جب دہشت گرد اسکول میں داخل ہو رہا تھا، تو اس نے دہشت گرد کو گلے لگا کر بہت سارے بچوں کو جو ہے وہ بچا لیا اور خود جام شہادت اس نے نوش کیا. تو یہ جو بچہ ہے ان کو حکومت کی طرف سے بھی کافی سراہا گیا ہے اس کی شہادت کو، اور وہاں پر جو علاقے کے جو مکین ہیں ان لوگوں نے بھی ان کو کافی خراج عقیدت پیش کی ہے، کیونکہ اس بچے نے خود کو شہید کر دیا، لیکن بہت سارے جو بچے ہیں جو قوم کے. نواب شیر، ہنگو کے اندر جو کہ اعتزاز کا آبائی علاقہ ہے، وہاں پر تو اس کو خراج تحسین پیش کیا گیا، اس اسکول کے بچوں نے اور اساتذہ نے اسے خراج تحسین پیش کیا. کیا خیبر پختونخوا کی حکومت نے، وفاقی حکومت نے اس حوالے سے کوئی تقریب منعقد کی؟ بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ اعتزاز احسن شہید وہاں پر علاقہ مکینوں نے اور وہاں کے ان کے جو آبائی علاقہ ہے وہاں پر تو ان کو خراج عقیدت پیش کیا، لیکن بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ نہ ہی خیبر پختونخوا کی حکومت نے ایسی کوئی تقریب یہاں پر منعقد کی کہ ان کو خراج عقیدت پیش کرے، اور نہ ہی وفاقی حکومت کی جانب سے کوئی ایسی تقریب کا انعقاد کیا گیا تو جو ان کو خراج عقیدت پیش کی. بالکل ہی جو وفاقی اور جو خیبر پختونخوا کی حکومت تھی ان کا یہ جو شہادت ہے ان کو اس نے فراموش کر دیا، اور ان کو نہ ہی خراج عقیدت پیش کی اور نہ ہی ایسی کوئی تقریب ان کے اعزاز میں جو ہے وہ منعقد کی. تو یہ بڑے افسوس. بہت بہت شکریہ نواب شیر آپ کا. اعتزاز جیسے نوجوان میرے پاکستان کا مستقبل ہیں، یہ اعتزاز میرے پاکستان کا مستقبل ہے، اور اس نے بتا دیا کہ پاکستان کے لیے وہ اپنی جان قربان کرنے سے بھی گریزہ نہیں ہوں گے. یقیناً جب وہ دہشت گرد اسکول کی جانب بڑھ رہا تھا تو اعتزاز کو اس بات کا علم تھا کہ یہ دہشت گرد ہے اور یہ کیا کرنے جا رہا ہے. اعتزاز نے دانستہ یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ اس سے اس کی جان جا سکتی ہے، لیکن اس نے جام شہادت نوش کیا. پورا پاکستان آج اعتزاز کو سلام عقیدت پیش کرتا ہے، اگرچہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کی جانب سے کسی قسم کی کوئی تقریب منعقد نہیں کی گئی، لیکن پورے پاکستانیوں کے دل آج غمزدہ بھی ہیں اور فخر بھی محسوس کرتے ہیں کہ ایک نوجوان نے اپنی جان دے کر سینکڑوں بچوں کی جانوں کو بچا لیا. حسنات گیلانی ایڈوکیٹ ہمارے ساتھ شامل ہیں. حسنات صاحب، کیا آپ نہیں سمجھتے کہ وفاقی حکومت کا، صوبائی حکومتوں کا یہ فرض تھا کہ اس نوجوان کو خراج تحسین پیش کرتے، اس کو خراج عقیدت پیش کرتے؟ جی بالکل رائے صاحب، اسی طرح سے ہے کہ اگر جس طرح سے آپ نے اعتزاز کی قربانیوں کا ذکر کیا ہے کہ اس نے جانتے بوجھتے نوئنگلی موت کو گلے لگایا اور شہادت کی زندگی جو ہے وہ کسی ریوارڈ اور کسی بھی یہ جو حکومتی
اعلانات ہوتے ہیں یا یہ تقریبات ہوتی ہیں ان کی محتاج تو نہیں ہوتی، لیکن اس سے جو لیسن جاتا ہے پوری نیشن کے لیے جاتا ہے، پوری قوم کے لیے جاتا ہے، اور وہ آئیڈیل وہ زندہ رہتا ہے انسان، ویسے تو شہید جو ہے وہ زندہ ہی ہے، لیکن وہ انسان جو اپنے جو ہم اثر اس کے جو بچے ہیں یا جس طرح سے یہ ایک میسج جانا تھا، عمل زندہ رہتا ہے، لیکن بس یہی تو بے حسی ہے اور یہی تو المیہ ہے ہماری پورے ملک کا کہ اس میں اس طرح سے جو مستحقین ہیں یا جو ڈیزرو کرتے ہیں ان کے ساتھ تو اس طرح کا سلوک کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ ایک غریب کا بچہ تھا اور ایک جو ہے وہ کامن سے عام سے ایریا سے بھی تھا، تو اس کو اس طرح سے نہیں، اگر یہی کسی اور طریقے سے کسی طرح سے ہوتا تو شاید آج کسی اور طبقے سے تعلق رکھتا، اگر اعتزاز تو یقیناً اس کو آج یاد رکھا جاتا، اس کی قربانیوں کا ہر سال جو ہے وہ جشن منایا جاتا، جن لوگوں نے بھی قربانیاں دی ہیں ان کا تعلق کسی بھی طبقے کے ساتھ ہے وہ یقیناً قابل تحسین ہے، لیکن اعتزاز کو بھول جانا کسی طور کے اوپر بھی جائز اور مناسب نہیں ہے۔ بہت سے ایوارڈ آپ لوگوں نے دیے ہیں ان لوگوں کو جن کا شوبز کے ساتھ تعلق ہے، دیگر شعبوں کے ساتھ تعلق ہے، بہت اچھا کیا آپ نے ان کو دیے، لیکن اعتزاز کو بھول جانا کسی طور کے اوپر بھی مناسب نہیں ہے۔ لیکن پوری پاکستانی قوم اعتزاز کو یاد رکھے ہوئے ہے، اس کے والدین کے غم میں برابر کے شریک ہے، اور اعتزاز کی قربانی کو اپنے لیے باعث فخر سمجھتے ہیں۔ جب بات ہو رہی ہے پرائیڈ آف پرفارمنس کی تو کیسے بھولا جائے مبشر لقمان کو۔ مبشر لقمان جو کہ ٹی وی اینکر ہیں، ان کو فواد چوہدری جو کہ وفاقی وزیر ہیں انہوں نے تھپڑ رسید کر دیا ایک شادی کی تقریب میں، اور یہ فواد چوہدری کا کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، وہ اس سے قبل بھی ایک سینئر اینکر کے ساتھ ایسا ہی رویہ اختیار کر چکے ہیں۔ پیپلز پارٹی میں رہے فواد چوہدری، اس کے بعد دیگر جماعتوں کے اندر بھی رہے، لیکن کبھی اس قسم کی شکایت ان کی جانب سے سامنے نہیں آئی، لیکن پاکستان تحریک انصاف میں جانے کے بعد مبشر لقمان کو بھی تھپڑ رسید کیا گیا اور سمیع ابراہیم کو بھی۔ فواد چوہدری کے مزاج میں یہ تبدیلی کیا پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا شاخصانہ ہے یا کچھ اور، یہ بھی بات کریں گے اس کے اوپر۔ لیکن مبشر لقمان نے تھانے کے اندر درخواست دے دی ہے، اس درخواست کے اوپر کیا کاروائی ہوئی جان لیتے ہیں اپنے رپورٹر خرم ملک سے۔ جی خرم ملک۔ ہاں جی بالکل راج صاحب، گزشتہ روز جو وفاقی وزیر ہیں فواد چوہدری، ان کی جانب سے ایک ٹی وی اینکر مبشر لقمان کو جو ہے تھپڑ کا تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا، اور ان کے گنڈا جو ان کے گنڈا ساتھ تھے گنڈے، ان کی جانب سے بھی جو ہے زدہ کوب کیا گیا تھا۔ مبشر لقمان کو دھکا دیے گئے تھے، تھپڑ مارے گئے تھے۔ مبشر لقمان کی جانب سے گزشتہ رات جو ہے تھانہ ماڈل ٹاؤن میں درخواست جو ہے وہ دائر کر دی گئی ہے، لیکن تہاڑ پولیس کی جانب سے تک کوئی کاروائی جو ہے عمل میں نہیں لائی جا سکی۔ اس حوالے سے پولیس کے ہائی آفیسر سے ہماری بات ہوئی ہے، ان کی جانب سے یہی موقف اپنایا جا رہا ہے کہ دونوں پارٹیز کو جو ہے آمنے سامنے بلایا جائے گا اور بٹھایا جائے گا، اس کے بعد جو ہے وہ تعین کیا جائے گا کیا یہ مقدمہ بنتا ہے کہ نہیں بنتا۔ یہ عموماً جو عام درخواست گزار ہوتا ہے، یعنی عام، اس کی جانب سے بھی یہی جو پولیس کی جانب سے قانونی کاروائی اسی طرح عمل میں لائی جاتی ہے، پولیس کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے اسی طرح اسی کاروائی کو جو ہے سامنے رکھا جائے گا، لیکن مبشر لقمان کی جانب سے ابھی تک یہ موقف اپنایا گیا ہے کہ سنگین نتائج کی فواد چوہدری کی جانب سے جو ہے دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اور گزشتہ روز میں بھی جو ہے گزشتہ دنوں میں بھی فواد چوہدری جو ہے مبشر لقمان کو مختلف قسم کا جو ہے وہ تھریٹ کر رہے تھے اور ان کو سنگین نتائج کی جو ہے وہ دھمکیاں دے رہے تھے، جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے تھے۔ مبشر لقمان کی جانب سے جو درخواست دی گئی ہے اس میں یہی موقف اپنایا گیا ہے کہ فواد چوہدری جو ہے وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ان کی جانب سے جو ہے سنگین نتائج کی جو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اور اس کے ساتھ کل جو ہے محسن لغاری کے بیٹے کی دعوت ولیمہ پر جب مبشر لقمان وہاں پر پہنچے تو ان کی جانب سے فواد چوہدری کی جانب سے ان کو جو ہے تھپڑوں کی برسات کی گئی، اس کے ساتھ ساتھ ان کے جو گنڈے ان کے گارڈ ان کے ساتھ تھے ان کی جانب سے بھی جو ہے زدہ کوب کیا گیا اور تھپڑ مارے گئے، دھکا دیا گیا، ایسا کہہ رہے ہیں مبشر لقمان کا۔ اور وہاں موجود علی شاہدین کی جانب سے بھی یہی کہا جا رہا تھا کہ مبشر لقمان کو جو ہے گارڈ کی جانب سے جو ہے تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ بہت بہت شکریہ خرم ملک آپ کا۔ یہ موقف مبشر لقمان کا تھا جو کہ ٹی وی اینکر ہیں، ہمارے سامنے آ چکا ہے۔ فواد چوہدری کا اس حوالے سے کہنا یہ ہے کہ انہوں نے اپنے ایک ویب ٹی وی کے اوپر مبشر لقمان نے ان سے متعلق بے بنیاد خبر چلائی تھی، انہوں کا کہنا یہ تھا کہ حریم ایک جو ٹک ٹاک آرٹسٹ ہے ان کے حوالے سے ملوث انہیں کیا گیا، اور بغیر ثبوت کے جب اس شادی کی تقریب کے اندر انہوں نے اس حوالے سے ان سے پوچھا کہ حریم شاہ سے متعلق کیا ثبوت ہے آپ کے پاس، تو مبشر لقمان کوئی ثبوت نہ دے سکے، جس کے ریئیکشن کے اندر انہوں نے ان کو تھپڑ رسید کیا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ سب سے پہلے میں انسان ہوں، اس کے بعد باقی کچھ ہوں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ایف آئی اے سائبر ونگ کے پاس جب ہم لوگ جاتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ
हमारे इख्तियारात बड़े लिमिटेड हैं, और उनका यह भी कहना था कि इससे कबल मैंने DGFIA से बात की थी, DGFIA को यह कहा था कि इसके खिलाफ कार्रवाई करें, तो DGFIA ने माजरत कर ली थी कि हम इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। अब ये हुकूमत में है फवाद चौधरी साहब को चाहिए ये था कि अगर वो ये समझते हैं कि कानून सफिशेंट नहीं है इस हवाले से, कानून के हाथ अगर यहाँ पर बंधे हुए हैं तो कानून साजी करते बजाय इसके कि कानून को अपने हाथ में लेते। माहिर कानून मौजूद हैं असनाद गिलानी साहब हमारे साथ, उनसे जान लेते हैं। असनाद गिलानी साहब, आपको इसमें किसका कसूर नज़र आता है, किसका जो है वो पलड़ा भारी नज़र आता है, किसका थप्पड़ रसीद करना ज्यादती कंसिडर होगा? जी राय साहब, देखें इसमें कसूर की जो बात कर लें अगर, तो वो तो जो जिसने थप्पड़ सीध किया है वो किसी भी तरह से जो है इसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, ना ही इखलाकी तौर पे और ना ही कानूनी तौर पे। देखें अगर उन्होंने जो आपने इसको हम कहते हैं वजह अनाद, अगर उन्होंने ये कहा कि इन्होंने मुझे हरीम शाह के मतलब पूछा या कोई ऐसी बात की थी, तो वो उसका जो जवाब था, उनके पास लीगल रेमेडीज़ मौजूद हैं कि वो पैम्परा में भी जा सकते हैं, वो FIA में भी जा सकते हैं और वो डायरेक्ट सेशन कोर्ट में भी जा सकते हैं, और वो खुद कानूनदान जो है वो कर सकते हैं। जी वो बिल्कुल खुद भी एक वकील हैं और बल्कि वो सहाफ़ी भी, प्रोग्राम वगैरह भी करते रहे हैं और अब वो हुकूमत में हैं, तो ये सारी चीज़ें इतना अच्छा, अगर आप कहें बैकग्राउंड भी है उनका, एक बड़ी मुअज्जज फैमिली से बहुत ज़्यादा। देखिए जो सियासी बंदा होता है वो इस तरह की हरकत तो बिल्कुल ही राय साहब नहीं करता और ना ही अफोर्ड कर सकता है। तो बड़ी हम अगर थोड़ा सा सियासत से बाहर आ जाएं गिलानी साहब, अगर हम ये समझें कि वाकईतन एक इंसान है और एक इंसान के खिलाफ जब इस किस्म का कोई इल्ज़ाम लगाया जाए तो उसका क्या करना बनता है? बेहतर तो ये था जैसे कि आपने कहा कि वो पैमरा के पास जाते, FIA के पास जाते, और अगर ये समझते हैं कि FIA और पैमरा इस हवाले से अपना किरदार अदा नहीं कर रहा है तो फिर इन डिपार्टमेंट्स को बंद करें, इन अदारों को बंद करें, या फिर बेहतर कानून साजी की जाए। जी राय साहब बिल्कुल, अगर आप इंसानियत देखें, अगर इंसान की बात करें तो इंसान को अल्लाह ताला ने बनाया इसीलिए है अशरफ़ुल मखलूकात। अगर ये दरिंदों जैसी हरकतें करनी हैं और ये हवानों जैसी हरकतें करनी हैं, ये हाथापाई और दींगा मुश्ती और ये थप्पड़ वगैरह, तो फिर वो तो वो हो गई ना बात के फिर कानून तो कोई ना, वो कहते हैं ना कि जंगल का कानून है, फिर अपना बदलाव खुद ले लें। और ये जो जितने भी लाज हैं इन सारों खुद इन्होंने एग्जाम्पल बनना होता है, जो जो हुकूमत में लोग होते हैं इन्होंने एग्जाम्पल क्रिएट करनी होती है राय साहब। तो ये मैं एग्जाम्पल तो उन्होंने क्रिएट कर दी कि इस तरह आप कानून को हाथ में लें, इससे पहले इदारे काम नहीं करते, बल्कि इसे जिस तरह आपने बताया कि इससे पहले भी अगर जो वाकया हुआ था वो भी एक शादी की तकरीब ही थी शायद, तो अगर उस वक्त कोई मुनासिब कार्रवाई कर दी होती जिस तरह से अभी इन्होंने जुरत की है मुबशर लुकमान साहब ने कि एप्लीकेशन तो कम अज कम थाने में दी है, तो अगर उस वक्त भी इस तरह का कोई कर दिया होता और कोई कार्रवाई उसके ऊपर, आप अगर इसमें देखें इंसाफ या तकादे जिस तरह जू ही जो CRPC का सेक्शन 154 है वो जो कहता है कि जो अभी आपने बताया कि जी दोनों पार्टियों को सुना जाएगा, और ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये उनकी दरख्वास्त आई है, फुटेज मौजूद हैं मीडिया के नज़रों में और वहाँ पे एविडेंस मौजूद है, वहाँ पे वो पब्लिक थी, वो कौन सा कोई जो है जहाँ पर लोग मौजूद नहीं थे, तो फौरी इसका FIR का अंदराज होना चाहिए और इसके ऊपर जो असाद बुखारी साहब वहाँ पर ये बात भी की गई कि वहाँ पर 8 से 10 जो गुंडा अनासिर थे वो फवाद चौधरी के साथ मौजूद थे जिन्होंने उनके ऊपर तशद्दुद किया, वो डेफिनेटली उनके गार्ड होंगे जिनका ताल्लुक डेफिनेटली किसी डिपार्टमेंट के साथ होगा। तो क्या उन लोगों का ये काम बनता था कि इस मौके के ऊपर जब फवाद चौधरी ने उन पर तशद्दुद किया वो भी उनके साथ मिलकर मुबीना तशद्दुद करते? नहीं, बिल्कुल भी नहीं बनता था। वो अगर वो सरकारी हैं तो वो तो सरकार की ड्यूटी दे रहे हैं ना, वो बस यही होता है ना कि शाह से ज्यादा शाह के वफादार वाली बात हो जाती है। राय साहब उन्होंने देखा कि अब मौका है तो हम भी खुश कर दें जरा, और ज्यादा अच्छी ड्यूटी जो है वो निभा दें, और इसमें तो कोई इस तरह की। अच्छा, एक और दिलचस्प चीज ये है कि इस दावत वलीमा के अंदर और बहुत सारे सरकारी पुलिस ऑफिसर्स और जो सरकारी ओहदेदारान वुजरा की बहुत बड़ी तादाद मौजूद थी, यहां पर कानून को हरकत में आने के लिए दरखास्त की जरूरत थी या ऑटोमेटिकली वहां पर कानून को हरकत के अंदर आना चाहिए था? वहां पर मुतअद्दिद आला रैंक के पुलिस अफसरान भी मौजूद थे, क्या उनकी ये जिम्मेदारी नहीं बनती कि किसी एक को गिरफ्तार करते और अगर दोनों का कसूर कहीं पर नजर आता है तो वो 751 जो दफा लगती है वो लगा दी जाती?
जी राय साहब, बिल्कुल ये बात भी, बिल्कुल आपका ये पॉइंट भी वैलिड है, लेकिन जब वो मौजूद थे खुद मुबच्चल लुकमान साहब, तो फिर दरख्वास्त तो चलें उनकी तरफ से ही आनी थी, और जब दरख्वास्त आ गई तो फिर उसके ऊपर कार्रवाई भी अभी तक हो जानी चाहिए थी। ये तकरीबन आप इसको भी देखें, 24 आवर से ज़्यादा गुजर चुके हैं, अभी तक उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई। वही बात कर रहा हूँ आप जिस तरह के, इसके लिए तो दोनों पार्टियों को बुलाना और बिल मुशाफा गुफ्तगू करवाना और इन्वेस्टिगेशन करना और तहकीकात करना, ये नहीं बनती, क्योंकि वहाँ पर उसी वक्त जो है, जब FIR के लिए एप्लीकेशन गई है थाने में, तो उस वक्त पर्चे का अंदराज हो जाना चाहिए था। और ये कोई इतनी जो है वो मतलब ऐसी बात नहीं है जिसे पुलिस अवॉइड करे। तो गिलानी साहब, अब जो दरख्वास्त है, ये दरख्वास्त के ऊपर डेफिनेटली पुलिस ऑफिशल्स जो है वो अमल दरामद करेंगे। दफात कौन सी लगती हैं? दरख्वास्त आई है, FIR तो फौरन लॉज होनी चाहिए, जो तरीकाकार है, जो कानून कहता है। कानून ये कहता है कि कोई दरख्वास्त आई, FIR आप दर्ज कर देंगे फौरन। तो कौन कौन सी दफात लगती हैं? जी राय साहब, जो मैंने दरख्वास्त जो मैं देख रहा था उसके मुताबिक तो जो FIR में सेक्शन ऐड होगा वो 506 जो है वो होगा, और अगर ये साबित कर दें कि मसल्ला थे और वो गांछा नसला भी था, तो ज़्यादा से ज़्यादा इसके साथ 506B जो है वो ऐड हो जाएगी। और वो जो और थप्पड़ घूंसे बाकी मारे हैं जी, उसका क्या कहेंगे? वो उसी में ही आ जाती है राय साहब, 506 में ही। में ही आ जाती है। और अगर आप साथ वो मसल्ला जो है वो साबित कर दें विद आछी असला, ये ज़रूरी है, तो फिर 506B जो है वो ऐड हो जाएगी। उसमें सिर्फ बेलेबल और नॉन बेलेबल का डिफरेंस है, और पनिशमेंट जो है उसका डिफरेंस है। पनिशमेंट का डिफरेंस है, ये मामला है फवाद चौधरी और मुबशर लुकमान के हवाले से। और गिलानी साहब, इस हवाले से आखिरी सवाल आपसे ये जानना चाहूंगा कि इस FIR में जो इंदराज है, उसमें जो ताखीर हुई है, उसका जिम्मेदार कौन है, और उस जिम्मेदार के खिलाफ भी कोई कार्रवाई हो सकती है? जी बिल्कुल राय साहब, ये जो जिस पुलिस का जो एक्ट है उसमें ये बिल्कुल दिया गया है कि अगर कोई पुलिस ऑफिशियल्स अपनी जिम्मेदारी से गुरेजा कोताही रहता है, करेगा, गुरेज करेगा या ताखीर जानबूझकर करेगा। उसमें तख़ीर करेगा, तो उसके खिलाफ जो है वो कार्रवाई होती है 151 के तहत। इसमें उनके अगेंस्ट अंदराज मुकदमा भी होता है, और फर्ज लेकिन कीजिए यहाँ किस पर जो है जो जो बुनियादी तौर पर जो तख़ीर है वो तो इस डिपार्टमेंट पर ही आएगी, क्योंकि मुबशर लुकमान ने तो उसी वक्त एप्लीकेशन दे दी होगी, तो वो तो उससे जिम्मेदार नहीं है अब तख़ीर के। मुबशर लुकमान इस ताखीर के जिम्मेदार नहीं है, लेकिन अगर मुबशर लुकमान की ये दरख्वास्त गलत साबित हो जाती है तो क्या उनके खिलाफ कजफ की कार्रवाई होगी सेक्शन 82 के तहत? जी सेक्शन 182 है CRPC का राय साहब, वो उसके तहत उनके अगेंस्ट कार्रवाई जो है वो हो सकती है, बल्कि अगर किसी भी। दरखास्त सच्ची है तो फिर फवाद चौधरी के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और अगर जी ये दरखास्त झूठी है तो मुबशर लुकमान के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन उन पुलिस अफसरान के खिलाफ कार्रवाई जरूर होनी चाहिए जिन्होंने इस हवाले से ताखीर की, FIR दर्ज नहीं की गई। एक जानिब वजीर आजम ये कहते हैं कि मैं पंजाब पुलिस को खैबर पख्तूनख्वा जैसी पुलिस देखना चाहता हूं, तो क्या खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस के अंदर भी इसी तरह ड्रिलिंग टैक्टिक्स यूज किए जाते हैं कि इसी तरह लोगों की दरखास्तें चली जाती हैं और उनके ऊपर अमल दरामद नहीं होता? झूठ और सच जो भी है उसको सामने लाया जाए, जो कसूरवार है उसको सजा दी जाए, लेकिन FIR जरूर दर्ज की जाए ताकि मालूम तो हो सके सच्चा कौन है, झूठा कौन है। और सुलह सफाई के मामले में वजीर आजम साहब या आपके सहूलतकार इस हवाले से अगर ना पढ़ें तो ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि कम अज कम एक शख्स जो कि आदि थप्पड़बाज है उसका कला कमा होना चाहिए, उसका सामना आना बहुत जरूरी है ताकि लोगों को मालूम हो सके कि इस हवाले से आदि मुजरिम कौन है। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे डकैतियों के शहर लाहौर की, लाहौर के अंदर डाकुओं का राज है, हुकूमत क्या कर रही है इसके ऊपर बात करेंगे। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, बात कर रहे थे हम डकैतियों के शहर की, जो कभी बाग़ों का शहर था, कॉलेजेस और स्कूलों का शहर था, फूलों की नगरी थी, दाता की नगरी थी, आज उस शहर के अंदर डाकुओं का राज है। डाकू दंदनाते फिर रहे हैं और पुलिस के अफसरान शायद बगले बजा रहे हैं। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर इमरान शमसी मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जान लेते हैं। इमरान शमसी, क्या इत्तलात हैं, गुज़िश्ता 48 घंटों के अंदर कितनी डकैतियाँ हो चुकी हैं, कितनी राहज़नी की वारदातें हो चुकी हैं?
बिल्कुल राय साहब, 48 घंटे के दौरान जो लाहौर शहर के अंदर जो मेन बड़ी डकैतियां हैं, जिसकी तादाद 6 डकैतियां जो मेन बड़ी थी, जिसमें लाखों रुपए की मालियत का जो है शहरी जो अपनी कीमती चीजों से महरूम हो गए। और उसके बाद आपको ये बताएं कि आज जो मुकम्मल सीसी पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसके अंदर वजीर आजम इमरान खान के भांजे शेर शाह खान जो है उनके घर जो डकैती हुई थी उसकी जो रिकवरी करवाई गई, 3 डाकुओं को गिरफ्तार किया गया और उसके साथ साथ जो 11 लाख रुपए नकदी जेवरात और उसके साथ साथ काफी जो सामान था क्रॉकरी का वो जो वहां से उनसे बरामद किया गया। अरे कमाल हो गया इमरान शमसी, फिर तो ये तो मेरा ख्याल है कि कोई जादू की छड़ी है इन लोगों के पास जो सिर्फ वजीर आजम के भांजों या उनके रिश्तेदारों के काम आती है। क्या गरीब आदमी का भी कोई पुरसाने हाल है? सिर्फ डकैती वजीर आजम के भांजे के घर थोड़ी हुई थी, और बहुत सारे लोगों के घरों के अंदर भी डकैतियां हुई है, क्या उनका भी कोई सराग लगाया गया? जी बिल्कुल ऐसा नहीं है, तो सिर्फ वजीर आजम इमरान खान के भांजे की डकैती ही इन्होंने जो है अभी तक उसके मुलजमान को गिरफ्तार किया गया, मगर जो रोजाना की बुनियाद पर शहरी लाखों की तादाद से जो अपने महरूम होते हैं मगर उनको गिरफ्तार पुलिस नहीं करती। CID पुलिस की जानिब से ये बड़े दावे किए जाते हैं कि हम बहुत काम कर रहे हैं, मगर इन लोग शहरी जो है आम शहरी रोजाना की बुनियाद पर अपने आप को जो है गैर महफूज समझना शुरू हो गए लाहौर शहर के अंदर। जिस तरह आपको 48 घंटे के अंदर आपको ये बताएंगे दर्जनों चोरी डकैती की वारदात, जो 6 मेन डकैती की वारदातें हुई हैं जिसके अंदर लाखों की ये वो तो हैं जो रिपोर्ट हुई हैं। इमरान शमसी, इसके अलावा सीनियर सहाफी इम्तियाज आलम के घर के अंदर भी डकैती हुई थी, क्या उसका कोई सुराग मिल सका? जी नहीं राय साहब, अभी तक SCCP लाहौर और उसके DIG इन्वेस्टिगेशन का यही कहना था, जब क्राइम वॉच की टीम ने उनसे ये बात करी तो उनका ये कहना था कि सुराग लगा रहे हैं और जल्द से जल्द टीम तशकील दे दी गई, उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। मगर ये एक बड़ी अहम बात है कि गरीब आदमी जो है अपनी रिकवरी के लिए दर की ठोकरें खाता है, थानों की ठोकरें। तो इमरान शमसी, हम किस तरह कोई रिश्तेदारी निकाल सकते हैं वजीर आजम के साथ ताकि लोग महफूज हो सके, लाहौर के बासी जो है उनको सुख का सांस मिल सके? ये डॉल्फिन फोर्स, पीरू फोर्स, इतनी फोर्सेस बनाई है, ये क्या कर रही है? लाखों करोड़ों रुपए का इनके ऊपर महाना का फंड खर्च हो रहा है और फिर लाहौर के शहरी महफूज नहीं है। वैसे जो पुलिस अफसरान हैं, जो आला अफसरान जिस वक्त तैनाती की गई है, उनकी जानिब से बारहा ये कहा जाता है कि हम अपने सिस्टम को सही कर रहे हैं, हम अपनी ये चीजों को सही कर रहे हैं। सेफ सिटी प्रोजेक्ट लगाया गया करोड़ों की लागत से, डॉल्फिन फोर्स बनाई गई करोड़ों की लागत से, इन स्ट्रीट क्राइम खत्म करने के लिए 35% जो है क्राइम का इजाफा जो 2019 में हुआ और जो 2020 का जो स्टार्ट है इसके अंदर जो आप बताया जाए कि इस वक्त 20% जो है इजाफा क्राइम के रेट में हुआ और स्ट्रीट क्राइम के अंदर इतना इजाफा हुआ कि अभी तक डॉल्फिन फोर्स और पीरू फोर्स सिर्फ जो है ये सिर्फ गप्पे हाँकने के लिए और काम करने के लिए बनाई गई है, ये स्ट्रीट क्राइम करने के लिए नहीं बनाई गई, वाजिया नजर ही आता है। जिस तरह की रोजाना की इमरान शमसी, वो जो कैमरे लगे थे सड़कों के ऊपर उनके बारे में भी इत्तला है कि उनमें से बेशतर कैमरे ऑपरेशनल नहीं है, काम नहीं कर रहे, क्या वजह है उसकी? राजा इनके जो जो कैमरे जो सेफ सिटी के कैमरे लगाए जाते हैं, जब कैमरे लगा दिए जाते हैं तो उसके बाद जो मेन पॉइंट्स जो सेफ सिटी हेडक्वार्टर के जो जो, जो मेन जो एहसास मुकामात है उनको सिर्फ वॉच किया जाता है, बाकी नोटिस में नहीं लाया जाता। और जब कैमरे खराब हो जाए, जब किसी को शिकायत करता है तो उसके ऊपर बाद में अमल किया जाता है, पहले अमल नहीं किया जाता, जिसकी वजह से ये मुश्किल का सामना भी करना पड़ता है। जी इस वक्त इमरान शमसी हमारे साथ ही रही है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि लाहौर के अंदर लगे CCTV कैमराज में से बेशतर खराब है, आउट ऑफ ऑर्डर है और उनकी रिपेयरिंग के लिए कोई काम नहीं किया जा रहा। मैं ये तवक्को रखता हूं कि लाहौर शहर को वापस अमन व अमान का गहवारा बनाने के लिए हुकूमत इस हवाले से जरूर गौर करेगी और पुलिस डिपार्टमेंट्स को वो फंड जारी करेगी ताकि वो CCTV कैमराज जो हैं उनकी रिपेयरिंग करवाई जा सके, उनके जो आउटस्टैंडिंग ड्यूज हैं कंपनी के वो अदा किए जा सके ताकि लाहौर के शहरियों को सुख का सांस मिल सके। इमरान शमसी, बात फिर वहीं पर आएगी वजीर आजम के भांजे की जानिब, उसको कैसे गिरफ्तार किया? कोई उनको इल्हाम हो गया, कोई चिल्ला काटा गया, किस तरह वो गिरफ्तार हो गए? CCP लाहौर की जानिब से जो कहा गया कि CID की टीम ने जो है एक चेक कैश करवाने के लिए जो है वहां पे एक जो मुल्जम था इन तीनों में से वो कुछ चेक का जो आपस में इनका डिस्प्यूट था जिसकी वजह से वो चेक कैश करवाने के लिए जब वे पहुंचा तो उसी दौरान जो है जो बैंक मैनेजर है उसने जो है 15 पे कॉल करके इतला दी। इससे साफ जाहिर होता है कि पुलिस की इसमें कोई
करामात नहीं है, पुलिस का इसमें कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है पुलिस की। ये सिर्फ बैंक मैनेजर की इतला पे जो है डाकुओं को गिरफ्तार किया गया और ये तमाम तर चीजें जो है 48 घंटे के अंदर जो है मुलजमान को गिरफ्तार करके जो है इसमें शामिल तब्दील भी किया गया। और सीसीपी लाहौर का ये कहना है कि ये जो मुलजमान है ये सबका रिकॉर्ड याफ्ता भी है। साबका रिकॉर्ड याफ्ता मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये वो मुलजमान वो हैं जिन्होंने वजीर आजम के भांजे के घर मुबैना डकैती की कोशिश की थी। मुबैना डकैती मैं इसलिए कहूंगा कि मुझे यहां पर कुछ ऐसी स्मेल महसूस हो रही है, कुछ ऐसे मामलात महसूस हो रहे हैं कि शायद ये डकैती की वारदात नहीं है, कहीं ये चेक डिसऑनर का मामला तो नहीं है, कहीं कोई लेन देन का तनाजा तो नहीं है। क्योंकि अमूमन देखने में आया है जब चेक डिसऑनर हो जाते हैं, कोई रकम वापस नहीं की जाती तो लोग घरों के अंदर पहुंच जाते हैं पैसे लेने के लिए, और फिर आप जब वो वापस जाते हैं तो उसको डकैती का रंग दिया जा सकता है और बहुत सारे ड्रामास क्रिएट किए जा सकते हैं। लेकिन ये तमाम तर कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं, इन्वेस्टिगेशंस होगी उसके बाद मालूम होगा कि असल हकीकत हाल क्या है। हसनात गिलानी साहब, आपका क्राइम एडवोकेसी का एक तवील तजर्बा है, आप क्या समझते हैं कि यहां पर मामला वाकयातन डकैती का है या कहीं कोई लेन देन का मामला भी हो सकता है? जी, जो अपेरेंटली जिस तरह से स्टोरी बनाई गई है और जो उसके बाद उस स्टोरी का जो ब्रेक थ्रू आया है या कम आउट आया है उससे तो बिल्कुल ये बात डकैती की तरफ नहीं जाती है। ये आप की मैं बात को सेकंड करूंगा कि ये बिल्कुल कोई और ही इसमें लेन देन का जो तनाज़ा था और जो चेक है उसकी जो अमाउंट देने से बचने के लिए ये इस तरह से रिपोर्ट करवाया गया है कि फिर वो मुल्ज़मान को भी पकड़ा। तो कोई मुल्ज़िम इतना अहमक नहीं हो सकता कि जिस घर में डकैती की जाए उसे चेक लिखवाया जाए और अगले दिन वो बैंक में भी चला जाए। और जिस तरह से ये बता रहे थे कि वो रिकॉर्ड याफ्ता हैं, तो वो जो रिकॉर्ड याफ्ता हैं उनको काफी रिकॉर्ड उनके पास होते हैं और उनको कानून का किसी भी आम शहरी से ज्यादा इल्म होता है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, बल्कि वो हमें मशवरे दे रहे होते हैं कि इस तरह करें और इस तरह करें। तो ये तो बिल्कुल कोई और ही रंग लगता है राय साहब। लेकिन आपकी बात के अगर आगे इन्वेस्टिगेशन चलेंगी और जब उनके बयानात रिकॉर्ड पे आएंगे तो फिर पता चलेगा कि इसमें असल कहानी क्या थी। बयानात रिकॉर्ड के ऊपर आएंगे अगर ये मुलजमान जिंदा बचे। देखते ये हैं कि क्या कहीं इनका कोई पुलिस मुकाबला तो नहीं हो जाएगा, कहीं रातों रात ये कहानी तो क्रिएट नहीं करती जाएगी कि मुलजमान ने भागने की कोशिश की और ताकुब करते हुए पुलिस ने उनको गोलियों से उड़ा दिया। अल्लाह ना करे कि ऐसा कुछ हो, बसूरते दीगर ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी, ये एक मफरूजा जो है वो हकीकत का रूप धार सकता है। और जहां तक ये मामला है कि कोई शख्स ने अगर किसी के लेन देन का मामला है और वो किसी के घर जाकर धमकियां देता है, जबरदस्ती चेक लिखवाता है, तो इसको भी किसी तौर के ऊपर जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। ये अमल भी गैर कानूनी ही कंसिडर किया जाएगा, लेकिन इस वाकये को डकैती का रंग देना भी किसी तौर के ऊपर जस्टिफाई नहीं है। वजीर आजम खुद भी तहकीकात कीजिए, भांजे से बात कीजिए, हो सकता है कि हकीकत हाल सामने आ जाए। और अगर आप इस हकीकत हाल से पर्दा उठाएंगे, इस हकीकत हाल को चाक करेंगे, तो यकीनन आपकी पॉइंट स्कोरिंग ही होगी, लोग अप्रिशिएट ही करेंगे कि आपने कानून का साथ दिया, आपने इंसाफ का साथ दिया, बजाय इसके कि अपने भांजे के लेन देन के मामले को डकैती का रंग दिया। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले। अगली कहानी का ताल्लुक भी पुलिस अफसरान के साथ है। इश्तिहारियों ने पुलिस के शेर जवानों को यरगमाल बना लिया। ये कहां पर वाकया पेश आया, किस तरह ये जवान रिलीज हुए हैं, जानते हैं अपने रिपोर्टर इमरान शमसी से। जी इमरान शमसी। जैसे भाई पुलिस के जो है इश्तियारी मुलजम पकड़ना जो पुलिस को जो महंगा पड़ गया है और पुलिस की जानिब से दावे भी किए जाते हैं। जी आपको बताएंगे, शदारा पुलिस मजहद पहलवान नामी इश्तियारी को पकड़ने के लिए गई थी, जहां पे मुलजमान ने पुलिस एहलकारों से 2 मोबाइल फोन और 2 वायरलेस सेट छीन लिए और उसके साथ साथ एहलकारों को तशद्दुद का निशाना भी बनाया। और उसके साथ आपको ये बताएं कि मुलजमान ने पुलिस वैन के शीशे भी तोड़ दिए और मुलजमान इश्तियारी को छुड़वाकर फरार हो गए। जिसके बाद ये सीसीपी लाहौर और डीएच इन्वेस्टिगेशन से ने ये वाकया को छुपाने की कोशिश की, मगर ये वाकया छुप ना सका। तो जिसके बाद सीसीपी लाहौर ने इस जिसके सवाल के ऊपर जो है इसका जवाब बिल्कुल भी नहीं दिया। उनका ये कहना था कि पुलिस ने अपने तहफ्फुज के लिए जो है सब कुछ किया। अब तहफ्फुज के लिए जब मुलजमान इतने भारी पड़ जाते हैं, लाहौर शहर के अंदर 39,000 की पुलिस की नफरी है, रेड करने के लिए जब ये अहलकार जाते हैं, तमाम चीजें अपने साथ लेके जाते हैं और उसके बाद भी मुलजमान पुलिस एहलकारों को तशद्दुद का निशाना और यरगमाल बना देती है, ये एक अलमिया है और एक ये सवालिया निशाना राय साहब, जो कि
इमरान शमसी, कुछ चीजें आपसे जानना चाहूंगा। ये जो पुलिस के शेर जवान जिनको यरगमाल बना लिया गया, इनकी नफरी कितनी थी और ये किस मुकाम के ऊपर रेड करने गए थे? सब लाहौर शहर के अंदर इश्तियारियों को पकड़ने के लिए आईजी पंजाब की जानिब से जो है टास्क मिला गया था, जिसके बाद आप ये बताएं कि जो मुख्तलिफ इन्वेस्टिगेशन विंग और सीआईए विंग के जो लोग हैं वो रेडी कर रहे, जब ये रेड करने गए तो इनके पास जो है 12 एहलकार और इनके पास मौजूद थे, जो कि वहां पे जब गए हैं तो वो सिर्फ 8 लोग मौजूद थे जिनके पास भारी असला भी था और असले की जोर पे उन्होंने इनको तशद्दुद का निशाना और गाड़ी को तोड़ा है और अभी तक वो मजहर पहलवान जो इश्तियारी है वो अभी तक ये गिरफ्तार नहीं कर सके। जी, मजहर को गिरफ्तार नहीं किया जा सका इमरान शमसी, लेकिन जब ये लोग थाने से निकलते हैं कहीं आते जाते हैं तो एक रिपोर्ट रोजनामचे के अंदर लिख कर जाते हैं कि हम लोग कहां जा रहे हैं। क्या ये पुलिस के शेर जवान ये इतला देकर गए थे कि वो कहां जा रहे हैं और किस मकसद के लिए जा रहे हैं? राय साहब, ये एसओपी के मुताबिक तो बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं कि जब ये जाते हैं तो रपट लिख के जाते हैं, रोजनामचे के अंदर तमाम तक ये लिखे जाते हैं कि जहाँ रेड करने जा रहे हैं जो जो एहलकार जा रहे हैं ये बिल्कुल लिखे जाते हैं, मगर जब ये जो इश्तियारी पकड़ने जाते हैं आम रूटीन के अंदर तो ये बिल्कुल भी उसके अंदर नोट नहीं करते। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन जाकर जो है DIG इन्वेस्टिगेशन जा उसके बाद CIA SPCIA के हुक्म पर जो है ये जाके रेड कराते हैं और इनके पास जो गुजश्ता रात जो मजहर पहलवान की जो रेड इन्होंने की है उसके पास इन्होंने किसी भी किस्म की थाने के अंदर रपट नहीं दर्ज की, सिर्फ जो है बाहुकम DIG इन्वेस्टिगेशन इन्होंने रेड करके और रेड को नाकाम बनाकर अपनी तजलील करवाकर वापसी का सामना करना पड़ा इनको। इमरान शमसी, ये भी देखने के अंदर आया है कि ये शेर जवान जब इस किस्म के डेरों के ऊपर इस किस्म के अड्डों के ऊपर जाते हैं तो वहां पर मंथली लेने जाते हैं और जब आगे से इस किस्म का कोई रिएक्शन आए तो फिर उसको रेड का रंग दे दिया जाता है, ये कहा जाता है कि जी हम गिरफ्तार करने गए थे, कोई ऐसा मामला तो नहीं है? राजा, पहली बात है ये जब लिस्टें जारी होती हैं, जब ये इश्तियारियों की लिस्टें या कोई पुलिस एहलकारों की ये जो इश्तियारियों की लिस्टें जब जारी होती हैं, ये हमारे अक्सरियत पुलिस एहलकार इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन SHO वो लोग हैं जो कि इनके साथ जिनके बड़े तल्लुक हैं, जो कि इनकी शादियों पे आना जाना है और उसके बाद जब ये रेड करने जाते हैं, जो ये मुझे PIC जब मामला हुआ था उसी दौरान भी तब कुछ SHOs ने जो है उनको पहले ही बता दिया था, जो कुछ उनके दोस्त अहबाब थे, कि आप यहाँ से निकल जाएं क्योंकि पुलिस DIG की जानिब से बड़े सख्त अहकाम आए हैं कि रेड के, तो इसलिए आप। अच्छा, इमरान शमसी, ये जिस शख्स के घर रेड करने गए थे मजहर पहलवान नाम का ये जो मफरूर मुलजिम है, इसके खिलाफ मुकदमात कौन से हैं? साहब, जो मजहर पहलवान जो है ये इसके ऊपर जो है दहशत गर्दी जैसे मंशियात के और 9C जैसे और उसके बाद 324 और 302 जैसे मुकदमात जो है उसकी तो फरमा है और उसके जो मुझे जो इस वक्त जिस इश्तियारी था ये 302 के मुकदमे में इश्तियारी था, इसको पकड़ने गए थे तो ये। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान शमसी आपका। हसनात गिलानी साहब, 12 पुलिस के शेर जवान, 12 पुलिस के शेर जवान और मुकाबले के अंदर 8 मफरूर मुलजिमान, खूब दुर्गत बनाई, तशद्दुद किया, मोबाइल फोन वायरलेस छीन ली, गाड़ी तोड़ दी, क्या इस किस्म की ट्रेनिंग की जाती है इन जवानों की? जी बिल्कुल राय साहब, ये इसी तरह से है कि जब भी कोई असल पुलिस मुकाबला हो जाए या असल कोई आगे से इश्तियारी, क्योंकि बाकी तो ये मासूम अवाम को और उसके ऊपर जो है वो नाके लगा के और शहरियों को तंग करना और फैमिलीज़ को हरासा करना और ये सारी एक्टिविटीज़ में, तो जो अभी आपने वर्ड इस्तेमाल कर रहे थे शेर जवान, तो ये उस वहाँ पर तो ये शेर जवान हैं, लेकिन जब कभी ये कभी कभी वैसे होता है कि कभी कोई असली मुकाबला करना पड़ जाए तो फिर वहाँ पे शेर जवानों की जो वो सलाहियतें हैं वो कली जो है वो खुल के सामने आ जाती है, तो ये एक अफसोसनाक मैं कहूँगा वाक़या है। इससे वो जो लोग हैं जिन्होंने ये दुर्गत बनाई है, जिन्होंने ये उनकी हौसला अफजाई हुई है, असल में ये जो अभी बड़े बुलंदोदा बांग दावे किए गए थे और लिस्ट जो है वो टॉप 20 जो है वो इशू की गई थी कि जी ये इनको हम पकड़ेंगे, ये इश्तियारी हैं और ये बल्कि तारीफ भी की गई ये एक पीछे तकरीर में प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, तो ये उस तकरीर की और उस हौसला अफजाई की और उस कारकर्दगी का सबूत जो है वो मिल गया है, सबूत मिल गया है। अब किसी पुलिस अफसर के ऊपर हमला करना, उससे मोबाइल फोन वायरलेस छीन लेना, गाड़ी को तोड़ देना और टका के दुर्गत बनाना, ये कौन से जुर्म है, क्या FIR दर्ज होनी चाहिए? देखिए, किसी भी पुलिस ऑफिशियल पे जब आप हमला करते हैं या अटैक करते हैं तो राय साहब 780 अट्रैक्ट करती है
और उसके साथ साथ जो जो जिस तरह से ये मोबाइल छीनना है, तो ये 392 है, वर्दी फाड़ना है तो वो 186 है, इस तरह उनकी जो मोबाइल है वो तोड़ फोड़ करना है तो वो व्हीकल, या इस तरह से जो जो साथ जिस जिस तरह से जो क्राइम जो उनकी डेफिनेशन जो सेक्शन की होती है वो जो जो पूरी होती है तो वो ऐड होते जाते हैं साथ साथ, यानी कार्य सरकार के अंदर मुदाखलत के अलावा दीगर जरायम भी इनके ऊपर ऐड होते हैं। लेकिन जो सबसे बड़ा ऑफेंस इसमें बनेगा वो ये 780A ही होगा कि पुलिस की पूरी जो मोबाइल वैन है उसके ऊपर हमला कर दिया गया, पूरे 12 पुलिस के शहर जवानों के ऊपर हमला किया गया। जी जी राय साहब बिल्कुल। और अब जो पहली जो FIR हैं उसके ऊपर अगर उसमें ही एक भी FIR में उसको सजा हो गई होती तो ना वो पहलवान बनता और ना ही उसको ये जुर्रत होती कि वो इस तरह का कोई भी इकदाम करे। तो ये असल में जो है वो इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉज जो हैं उनकी कमी है राय साहब, उनको अच्छे तरीके से मैनेज। जी यकीनन कानून के ऊपर अमल दरारी ना होने की वजह से इस किस्म के वाकयात पेश आते हैं, लेकिन पुलिस की स्किल्स को इम्प्रूव करना, उसे इन्हांस करना भी इंतहाई जरूरी है, क्योंकि जब तक आप अपने स्किल्स को इन्हांस नहीं करेंगे फिर इसी तरह 12 शेर जवान पुलिस के पिटते रहेंगे चंद गुंडों के हाथों। बेहतर यह है कि एक मरतबा फिर पुलिस के हाई अप्स जो है वो इस बात के ऊपर गौर करें कि SOPs के ऊपर क्यों अमल दरामद नहीं हो रहा, क्यों कर ये जो स्किल्स हैं उनके ऊपर अमल दरामद नहीं होता, क्यों कर ये आतशी असले के साथ मुसल्ला अफराद को काबू पाने की स्किल इनके पास मौजूद नहीं है। पूरी दुनिया जहान के अंदर ये देखने के अंदर आया है कि अगर इश्तिहारियों के पास, मुलजिमान के पास असलहे के ढेर भी हैं लेकिन उनको बड़े तरीके के साथ हैंडल किया जाता है, टैटल किया जाता है और उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया जाता है। लेकिन ये अजीब नगरी है जहां पर 12 पुलिस के शेर जवान दुर्गत बनवा के आते हैं और फिर आकर हीरो बनने की भी नाकाम कोशिश करते हैं। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो उस नौजवान की कहानी आपको सुनाएंगे जिसकी आंखों के अंदर एल्फी डाल दी गई। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, कहानी सुनाते हैं आपको उस नौजवान की जिसकी आंखों के अंदर एल्फी डाल दी गई। उस बच्चे का जुर्म क्या था, उसने क्या जुर्म किया था जिसकी पादाश के अंदर उसको इतनी कड़ी सजा दी गई। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर नदीम शहजाद मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। जी नदीम शहजाद, ये अवामी कॉलोनी का वाक्य है जी, जिसके अंदर एक सफाकत का ये शिकार 8 साल बच्चा अब्दुल हनान है, ये घर से सुबह 10 रुपए लेकर अपनी वालदा से बाहर निकला चीज लेने के लिए, उसके बाद लापता हो गया। इसकी वालदा ने मुतल्लिका दी और उसकी तलाश जारी की, लेकिन रात 11 बजे इन्हें इसका बच्चा जो है वो मिलता है और जिसकी आंखों के अंदर LP डाल दी गई जालिमाना तरीके के साथ और ऐसा बेईमाना किया गया। उसके बाद फार्म भरनी के पास इनकी वालदा जो है पहुंची है दरखास्त लेकर, तो उन्होंने इनके अस्पताल मुतलका लेके गए। उसके बाद अब ये बच्चा था हाल जिना हॉस्पिटल के अंदर दाखिल है। पुलिस हुकाम की अगर बात की जाए तो मुतलका थाने का जो एक्शन है वो हम फौरी तौर पर तो नजर नहीं आया, लेकिन IGSN डॉक्टर क्लीन इमाम ने इसका नोटिस लिया और फौरी तौर पर SP मलिर कुरंगी को पुलिस में इकदाम करने की और उस पर मुश्किल तमाम तफसीलात को फिल फौर तलब कर लिया। उनका कहना था इस वाक्य की जामिया तहकीकात की जाए और मौसर पेशरफ के बदौलत मुलवस मुलजमान को जल्द से जल्द कानून की गिरफ्त में लाया जाए और इंसाफ की फरहमी को यकीनी बनाया जाए। नदीम शहजाद, बच्चे की आंखों में एल्फी डालने की कोई वजूहात क्या है? बच्चा बात कर सकता है, बोल सकता है, क्या उससे जाना गया, कुछ से बयान उसका रिकॉर्ड किया गया कि कौन लोग थे और वजह क्या? जी ताहाल उनकी जो वर्षाएं उनकी जानब से उनको ऐसी स्टेटमेंट नहीं दी गई, पुलिस की जानब से भी कोई बात नहीं बताई जा रही। बच्चा चूंकि छोटा है, 7-8 साल का बच्चा है, जो कि इस वक्त शायद ऐसी जो एक बयान सामने आ रहे हैं कि वो शनाख्त ना कर सके या मुबैना तौर पर इनको जो अगवा किया गया, इस पर सारम बर्नी की जानब से ये बात जरूर सामने आई है कि इस पर FIR लॉन्च करवाएंगे अगवा की और ज्यादती की। अब इस बात का भी चूंकि पुलिस बच्चे के साथ ज्यादती की गई है जी, इस हवाले से अब इसका मेडिकल बाकी है, चूंकि ये स्टेटमेंट थी सारम बर्नी की जानब से कि इनके ये FIR दर्ज करवाई जाएगी, लेकिन ये वाकया सुबह का वाकया है। ताहाल इस बात को भी इन्वेस्टिगेट नहीं किया गया कि बच्चे के साथ क्या जुल्म किया गया, क्या मकासद थे उसको अगवा करने के, आंखों में एल्फी डालने की वजूहात क्या हैं। फौरी तौर के ऊपर अगर बच्चे की मेडिकल रिपोर्ट ले ली जाती तो मालूम हो सकता था कि बच्चे के साथ कोई ज्यादती की गई है या नहीं। क्यों शिकार है ये मामला, इतना सीरियस मामला है या शायद इस पर पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है कि एक ऐसा मामला है कि दिलों को हिला देने वाला, वालदेन के लिए लम्हा फिक्री, और कराची के अंदर जब से खबर गूंजी है कई ऐसे वालदेन जो अफसरदा है, गमजदा है, उनके आंसू बह गए कि मासूम बच्चा LP चुके, एक ऐसे आप
आगे की आंखें और उस पर जो अजियत है, इस हवाले से वालदेन के दिल जो है दहले हुए हैं और उसका पुलिस की जानिब से भी कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं दी गई बाकायदा। तो बहुत बहुत शुक्रिया नदीम शहजाद आपका। एल्फी एक ऐसा केमिकल है जो चीजों को जोड़ देता है, बंद कर देता है और इसके ऊपर लिखा होता है कि इसे आंख में डालने से गुरेज करें बल्कि आंखों से भी दूर रखें। लेकिन उन सफाक लोगों ने इसके बावजूद इस मासूम बच्चे की आंखों के अंदर एल्फी डाल दी गई और मुझे यूं महसूस होता है, मैं जो चीजें फोर्सी कर रहा हूं अपने नाकस तजर्बे की बुनियाद के ऊपर, यूं महसूस होता है कि बच्चे के साथ ज्यादती की गई है और ज्यादती करने वाला कोई और नहीं, इनका कोई जानने वाला है जिसने दानिस्ता बच्चे की आंखों के अंदर एल्फी डाली है ताकि वो उनको पहचान ना सके। हसनात गिलान साहब आप क्या कहेंगे, आपका भी एक तवील तजर्बा है बच्चे की आंखों में एल्फी डाल देना और उसके बाद उसे छोड़ देना, कुछ समझ नहीं आ रही चीजें। ऐसा अब मेरे ख्याल में तो ये जो है वो अटेम्प्ट टू मर्डर की गई है बच्चे के साथ ज्यादती के बाद, लेकिन जब मे बी उसमें अब पूरी जो स्टोरी है वो ब्रेक नहीं हुई तो उसमें जब उन्होंने देखा है कि ये कल को किसी को बता ना दे या कोई ऐसी बात, क्योंकि 8 साल का बच्चा जो सफिशेंट है वो थोड़ी बहुत समझ बोल भी सकता है और बता भी और सकता पहचान भी पहचान सकता भी सकता है। तो उसको जब उन्होंने पहले ये अटेम्प्ट करने की कोशिश की है, ट्राई किया है, तो उससे पहले उसकी आंखों को वो इतने ज्यादा शफाक हैं, या मैं समझता हूँ कि काम इलम है जाहल है कि उन्हें ये नहीं पता कि कौन सी चीज़ हम इसकी आंखों में डाल रहे हैं और उसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या आएंगे। देखें एल्फी जो है वो एक ऐसा केमिकल है या जिस तरह से आप कहें कि एक ऐसा एडिसिव है जो कि अगर जोड़ देगा किसी चीज़ को तो फिर वो बहुत मुश्किल, यानी उसकी जो बाइंडिंग फोर्स है, उसकी जो एनर्जी है, पावर है, वो बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर कौन कौन सी दफात लगती हैं इन मुल्ज़िमान के खिलाफ? देखें दफात जो हैं वो जिस तरह से वो अटैम्प्ट टू जो है वो अगर आप कहें और अगर वो अटेम्प्ट है तो वो फिर 511 में जाती है। लेकिन ये बच्चे की मैं कहता हूँ कि इसमें 324 भी ऐड होनी चाहिए, क्योंकि इसमें जो वो केमिकल आंख में डाला है और वो लकीली उसकी लक है बच्चे की कि उसकी आंखें वॉश आउट हो गई हैं और वो खुल गई हैं। अगर उसकी आंखें नहीं खुलती तो आप देखें कि वो बच्चा है और उसकी जो केमिकल की जो सेंसिटिविटी थी उसने सिर्फ उसकी आंखों को अफेक्ट नहीं करना था, उसने सारा का सारा उसका जो सिस्टम है उसको डिस्टर्ब करना था। तो ये टुवर्ड्स डेथ भी चीज जा सकती थी, क्योंकि एज बिल्कुल बहुत ही टेंडर एज है, नॉर्मल बिल्कुल माइनर है, उसमें इतनी सलाहियत नहीं है कि वो इस तरह की चीज़ों को बर्दाश्त कर सके। अब देखना यह है कि पुलिस इस हवाले से डिलेइंग टैक्टिक्स क्यों यूज कर रही है। यह मामला सुबह का है लेकिन ताहाल बच्चे का मेडिकल भी नहीं करवाया गया ताकि ये मालूम हो सके कि बच्चे को अगवा करने की, बच्चे की आंखों में एल्फी डालने की वजूहात क्या थी, किस मकसद के लिए बच्चे को अगवा किया गया और फिर एल्फी डालकर उसको छोड़ दिया गया। ये कहानी कुछ जो मुझे समझ आई है वो जैसे कि पहले आपको बताया कि यूं महसूस होता है कि कोई जानने वाले की कारस्तानी है जिसने इस चीज को छुपाने की कोशिश की गई कि उसकी शनाख्त तो छुपी रह सके। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें। अगली कहानी का ताल्लुक कराची के साथ है। कराची के अंदर भी गुड्स ट्रांसपोर्ट मालकान ने हड़ताल कर दी है। इससे कबल पंजाब के अंदर हड़ताल की गई थी लेकिन गवर्नर पंजाब के साथ कामयाब मुजाकरात हुए और यह हड़ताल खत्म कर दी गई। अब कराची और सिंध के अंदर यह हड़ताल का आगाज कर दिया गया है। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर नदीम शहजाद मौजूद हैं, तफसील उनसे जानते हैं। जी नदीम शहजाद जी, कराची के अंदर कराची गुड्स कैरियर एसोसिएशन की जानिब से उनके साथ जेली जितनी भी एसोसिएशन है उन्होंने मुश्तरका तौर पर लानी जारी करते हुए आज मुकम्मल तौर पर कराची के अंदर हड़ताल की थी और उनके जो मुतालबात उन्होंने एक मुतालबे का जो लेटर है वो इस वक्त जो है पब्लिश किया है, जिसके तहत इस वक्त करंट तरीन सूरत हाल के मुताबिक जो कराची गुड्स कैरियर एसोसिएशन के चेयरमैन है बाऊ असलम वो गवर्नर हाउस पहुंच चुके हैं जहां पर उनके मुजाकरात जारी हैं। लेकिन ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन की जानिब से जो बड़े मुतालबात हैं उनके अंदर एक मुतालबा उनका एक्सल लोड लिमिट का जो खात्मा किया गया है, उनकी जानिब से उनका कहना है कि इसको राइज किया जाए, ये निजाम बहाल किया जाए, चूंकि हाईकोर्ट इस्लामाबाद के ये आर्डर थे कि ये निजाम इस पर जो है ये एक्सल लिमिट लोड जो है वो बरकरार रहे। लेकिन इसके बाद क्योंकि हुकूमत वक्त के
मुताबिक इस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान के अहकाम के तहत इसे जो है एक्शन लोड को खत्म कर दिया गया। इसमें ताजर बरादरी की जब से भरपूर एहतजाज था, उनका ये कहना था कि एक्शन लोड से उन्हें नुकसान हो रहे हैं। इस हवाले से अब ये एक्शन लोड के जो अहकाम है वो मौखर तो जरूर हुए। इस पर ताजर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के एहतजाज जारी है। इसके साथ ही ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन को ये भी कहना था, एहतजाज की नौयत क्या है, क्या कोई सड़कें बंद कर दी गई हैं या अपने ट्रक्स को अपने जो अड्डे हैं वहीं पर इन्हें ब्लॉक कर दिया गया है, नौयत क्या है एहतजाज की? जी, इन्होंने मुकम्मल तौर पर कराची में दाखिली तीन रास्ते काठोर मोड़ है, नादरन बाईपास है, इंडस हाईवे तमाम पर इस वक्त एहतजाजी कैंप लगाकर इन रोडों को बंद कर दिया है और गुड्स कैरियर के जो अड्डे हैं इन्हें भी मुकम्मल तौर पर कंटेनर खड़े करके बंद कर दिया है। और इन्होंने तमाम एसोसिएशन चलकर हर अड्डे वाले को ये पैगाम दे रहे हैं कि अगर जो भी बिल्टी या माल लोड करेगा अनलोड करेगा इसकी मेंबरशिप खत्म कर दी जाएगी, इसके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। ये तमाम तर वो इकदाम है जो यूनियन की तरफ से दिए गए और इस पर तमाम ही एसोसिएशन जितने भी ट्रॉलर्स मालिकान हैं वो यकजाएं इस पर के एक्शन लिमिट लोड खत्म किया जाए, जो पुलिस की जानिब से एक्साइज की जानिब से रस्तों में इनके साथ ज्यादती की जाती वो खत्म। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका नदीम शहजाद असनाद गिलानी साहब। एहतजाज हुकूमत के खिलाफ है, रास्ते पब्लिक के बंद कर दिए गए हैं, लोगों को अजियत के अंदर डाल दिया गया है। ये पंजाब के अंदर भी होता है, सिंध और दीगर सूबों के अंदर भी होता है। आखिर कानून हरकत के अंदर कब आएगा, कब इन लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा जो लोगों को हर्डल्स क्रिएट करते हैं, जो लोगों के रास्ते बंद करते हैं? अब ये तवक्को इन सियासी जमातों से रखना तो अबस लगता है, क्योंकि यही वो लोग हैं जिन्होंने ये रास्ते बताए हैं हमें कि किस तरह आपने रास्ते बंद करने हैं, किस तरह शहरों को लॉकडाउन करना है। जी राय साहब, बिल्कुल यही सवाल में ही जवाब आ गया, लेकिन बात यह है कि अगर लीगली इसमें बात की जाए तो पाकिस्तान का जो आइन है वो पुरअमन एहतजाज का हक तो देता है कि आप जो मुतलका जो ज़िली अफसर होता है, जिसे आप ACDC कह सकते हैं, इंतज़ामिया जो होती है, उससे इजाज़त ले कर आप एहतजाज कर सकते हैं। लेकिन ये रास्ते ब्लॉक कर देना, और ये बिल्कुल वही जो ट्रेंड था अब उसी को फॉलो किया जा रहा है। अब इसमें मैनेजमेंट ले, अगर वो समझती हैं तो वो डिसीजन ले और इनको डिस्पोज ऑफ करे, वहाँ से चीज़ें मैनेज करे, हुकूमत इस हवाले से कार्रवाई करे। लेकिन हुकूमत वो कार्रवाई कैसे करेगी जिसका वो खुद दर्श देती रही है, सिविल नाफरमानी की बात करती रही है, लॉकडाउन की बातें करती रही है। सो ये मुश्किल नजर आता है कि हुकूमत अपने कहे के ऊपर अमल दरामद करे कि इस मुल्क के अंदर कानून और इंसाफ की बालादस्ती होगी। जुबानी कलामी ये बातें बड़ी खूबसूरत लगती हैं हुकूमती अराकीन के चेहरों से, उनकी जुबान से, लेकिन हकीकत हाल ये है कि आज भी इस मुल्क के अंदर धौंस और धांधली की हुक्मरानी है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय हसनैन को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।